हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका प्यारा भाई, आप देख रहे हैं मिस्टर टॉम गेमिंग 909। तो हम दोबारा से खेलने वाले हैं GTA 5 और इसमें हम लोग आज एक और मिशन लाए हैं GTA 5 में, जो कि हमारा है। इसमें हम लोगों ने क्या करना है कि अभी मिशन पे जाना है। और गाइस अभी चलते हैं मिशन की तरफ। तो हमारा मिशन है ट्रैवल की तरफ गाइस। तो अभी पता नहीं अब भाई हम लोग को क्या करना है गाइस। तो गाइस आई थिंक हमें इस ट्रैवल। सो गाइस इधर ये पता नहीं सो गाइस इसने बताया है कि कोई बाइकर आए और हमारी नुकसान किया और एक बंदे को भी किल किया है, जिसमें हम लोगों ने अभी जाना है वेपन शॉप पे और वहाँ से ना कुछ वेपन लेनी है और आगे फिर उन बंदों की तरफ जाना है जिन लोगों ने हमारे बंदों को मारा है। और अभी तक हमारे पास वेपन है सही, लेकिन सो गाइस अभी स्नाइपर राइफल लेनी है, स्नाइपर राइफल। तो गाइस ये हमारे पीछे आया था हमारे को मारने और हमने इसको मार दिया विदाउट प्रॉब्लम एंड विदाउट बकचोदी। सो गाइस स्कोप लेना हैवी वाला। सो गाइस हमने अपना काम कर लिया जो करना था। अभी चलते हैं मिशन की दूसरी तरफ। अभी ATV गो टू ऑन टू। सो गाइस रॉन नाम है इसका गाइस। सो गाइस मैंने कहा शॉर्टकट से ही जाते हैं, लेकिन इसने कहा नहीं शॉर्टकट से नहीं जाना। मैंने कहा सही है शॉर्टकट से नहीं जाते। फिर अभी चलते हैं दोबारा। तो गाइस आई थिंक ये मिशन थोड़ा बड़ा होने वाला है, इसको हम छोटा कर देंगे कट करके कट कर। वाटर टावर गाइस, वाटर टावर के ऊपर जाना है। अबे इधर चलना। So guys, so guys हमारी स्नाइपर कहाँ गई गाइस? ये रही। सो गाइस हमारी स्नाइपर ये रही। और सो गाइस अपन लोगों ने इधर ऊपर जाने गाइस। सो गाइस इधर हम लोगों ने भी रॉन को कवर करना है और रॉन को देखना है कि ये कहाँ जा रहा है। One of these assholes is having a seizure or something. That's me. That's me. Don't shoot. तो गाइस मुझे पता चल गया कि अभी वो वैन वाले का क्या करना है। 3 दफा फेल कर चुका हूँ मिशन, इसी वजह से अभी मुझे पता चल गया कि अब वैन वाले का क्या करना है। Guard by the tower, taken care of. Keep moving. Make yourself useful. Hurry it up, Ronnie. गाइस ये लाइटें ऑफ कर दूं ना ताकि ना। अब गाइस ये वैन वाला आ रहा है ना गाइस, ये इधर वैन खड़ी करेगा और ये वैन से उतरेगा। जैसे ही उतरेगा हमने इसको किल कर देना है। सो गाइस ये बोल रहा है कि अभी वैन में शूट नहीं करना, जब ये उतरेगा तब शूट करना है। मैंने 1-2 बार पहले मैंने इसको इधर वैन में शूट कर दिया, जिसकी वजह से हमारा मिशन 3 दफ़ा फेल हो चुका था।
तो गाइस अभी इसको ना अभी उतरेगा तो फिनिश करना है गाइस। इधर वैन खड़ी कर देगा। उतर जा। If the man wants to pay his respects, I ain't So one to cut that ये जैसे ही short. कॉल खत्म करे He's right there. Rub him out. He's gonna figure it. Take him before it's too late. He's gonna kill me, man. Please. You should have seen the look on his face. There's a guy coming out of the control tower. Take him out. Shit. This ain't a joke. He's gotta go. So long, sailor. Oh no! Bottom of the tower. Another guy's on his way. He's down there amongst the तो गाइस हम लोग इसको ऐसे ही कवर करना है बुड्ढे को। Another guy's coming out of the tower. Must be looking for the one you shot. He's seen the body. Take him out before he raises the alarm. Ooh, down he goes. So guys I ये got you in my sights. अभी तो बच चुका है बुड्ढा, लेकिन इसके भी दिन खत्म होने वाले हैं गाइस। I'm on it. इसका भी आखिरी दिन है Coming out of that building, I think. I can hear him. गाइस। अब ये कहाँ पर है? On me, Trev. I'm scared. Someone's coming out the far door, man. There's a second guy coming out of the building. Good kill, Trevor. सो गाइस अभी हम लोगों ने तो इनको तो फिनिश कर दिया है जो जो आ रहे थे, लेकिन अभी देखना कि हम लोग इनके साथ क्या करते हैं गाइस। I'm fitting it. Just keep a lookout. And watch out for the tank. It'll go up if you hit it. I think someone's coming. Shit. This is it. He clocked me. He sees me. He sees me, Trevor. A bolt from the blue. Can you hear that? Chopper! हेलीकॉप्टर है गाइस। Always शिट, hated that chopper. Just fucking drive. हेलीकॉप्टर आ गया गाइस, हेलीकॉप्टर। Looking for us, T. We ain't gonna get them guns when they got tactical superiority. सो If I गाइस hit the chopper, everyone's gonna know we're here. Try and hit the pilot when he's settled. They might think he crashed. Might they? They might. सो गाइस अभी Chopper's gonna स्पॉइलर kill us. We don't take him out. गाइस हमने तो पायलट को मार दिया है और अभी ये पता नहीं कहाँ जा रहा है गाइस, मुझे नहीं पता। गाइस पायलट को तो गिरा दिया, अब चलते हैं रोन की तरफ गाइस। There! In the hangar! The plane! I'll get it started if you can clear the runway. I don't see none of the guys who came to your trailer here. One dead biker is as good to me. यार शिट यार। Hey, where were we? भैन को बढ़िया लल्ला कंजरी दा बचा। सो गाइस हमने रोन को तो बचा लिया हेलीकॉप्टर से, लेकिन अभी जाना है रोन की तरफ ही। Plane's in that hangar, man. I'll get the engine running if you can clear the runway. I don't see So none guys of the guys who came to your trailer here. One dead biker is as good to me as another. शिट गाइस, शिट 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 गाइस। I'm hoping this change of management will be as painless as possible. I think I saw a man void his bowels. Happens to the best of us. Now start that plane. A man's home is sacred. So guys Find the guys who came to the trailer. No, we should secure this fucking hardware.
गाइस अभी हेल्थ भी कम है और चलते हैं कवर की तरफ गाइस, कवर की तरफ चलते हैं गाइस। Well, why don't you come out here and clear it, you lazy fucking bum? Which one of you crashed my model? गाइस एमओ भी खत्म हो चुके हैं। Status report, Trevor. I'm up to my eyeballs in blood, sweat, and excrement. How the fuck are you? Fine on this end, thank you. See you soon. Right. I'm afraid I gotta confiscate this weaponry. यार गाइस बहुत ही टाइम लग चुका है हमें इनको फिनिश करने में। अब 2 ही बंदे रहे। Hey, where were we? गाइस अभी जहाज पे जाना है। तो गाइस जो हमारा मिशन था, गाइस हमारा जो ये मिशन बार बार फेल्ड हो रहा है ना, ये बहुत मसला कर रहे हैं। यस गाइस ये तो ऐसे चिपक के बैठ गया। गाइस अभी गाड़ी आएंगी। इन गाड़ियों को गाइस मारना है ये। गाइस ये देखो गाइस, ये तो पबजी से भी बड़े कैंपर हैं गाइस। गाइस अभी The guy who's taking receipt of these guns is in a boat just off the coast. Hey, there's a biker on your wing, Trevor. I am aware of गाइस अभी प्लेन उड़ाना है और बहुत हार्ड है गाइस। Or something. Well, the man on my wing presents no immediate danger. I'll So, do my best guys- to oblige you. Shit, Trevor, you can't get him off. Oh, there he goes. Fine, सो गाइस हम लोग ले आए अपना जहाज जहाँ से चोरी किया था, ये वाला और वो वाला दोनों जहाज। और गाइस हम लोग पहुँच चुके अपने गैरेज में। और गाइस ये हमारा ही गैरेज है गाइस अब, और अब ये हमारा इस पे राज होगा। और ये जहाज़ भी हमारा है गाइस, और अभी इसके ओनर भी हम हैं गाइस। और अभी गाइस ये मिशन इधर ही ख़त्म होता है अभी, और चलते हैं नेक्स्ट मिशन की तरफ नेक्स्ट डे। और गाइस मिलेंगे नेक्स्ट डे। और गाइस आप नेक्स्ट डे मिशन को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देना गाइस। और गाइस कुछ नहीं गाइस, स्मोक ऑन दी वाटर। सो गाइस अभी हमें थोड़ा विजिट करा रहा है इधर लॉस सैंटोस की छोटी सी जगह। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट मिशन में। और गाइस अभी चलते हैं नेक्स्ट गेम की तरफ गाइस, सॉरी पबजी की तरफ गाइस। आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना गाइस।